आगू असल च खालसायो हुंदा सेवा पावत दिलई प्यार होवे दुख परजा दे होवे पहाड़ जिड़ा मत्था लाउण लई सदा तैयार होवे ओ सच हक ते अणख दी रत होवे हर वेले जोता बिया दार होवे पड़ा देश दा होना जगतार सिंगा जेकर खालसे दी सरकार होवे जेकर खालसे दी सरकार होवे ओ बीते आज समा इतिहास बणदा जाल कर नामे आंदा ताना तणदा जाल कर नामे आंदा ताना तणदा तोरे दस मेंदा होके हान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा ओ पढ़ के बराब रते झाती मार ले दूजे इतिहास नू भी तू विचार ले दूजे इतिहास नू भी तू विचार ले वो सारे आनू पिछे छड जान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा ओ मिल दी ना कोई है मिसाल वखरी चाड़े आज होवे किसे नू चरखड़ी चाड़े आज होवे किसे नू चरखड़ी ओ हंब जांदे लाके वैरी तान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा ओ केड़ा है जो केसा पिछे फिरे मरदा केड़ा है जो केसा पिछे फिरे मरदा खून दिया नदी आनू जड़ा तारदा खून दिया नदी आनू जड़ा तारदा ओ तारू सिंह बनिया पछाण खालसा तारू सिंह बनिया पछाण खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा होया आसीस उते फिरे तां वी रहा हसदा देग खांदी बाले तां वी सीत दसदा देग खांदी बाले तां वी सीत दसदा मौत नू बलावे जानी जान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा ओ झंडा नाल बन तैनू जदों साड़िया सेरे बन आया आजादी दे लाड़िया सेरे बन आया आजादी दे लाड़िया जाल माने आके कीते कान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा तेरा इतिहास तेरा मान खालसा ओ नेजियां ते बच्चे डंग वाले माइया ने ओट रख सिदक ने बाले माइया ने
ਟੋਟ ਰੱਖ ਸਿੱਧਕ ਨੇ ਬਾਲੇ ਮਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਟੋਟੇ ਟੋਟੇ ਵੇਖ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਵੇ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਓ ਬੰਦ ਬੰਦ ਤੇਰਾ ਹੀ ਗਿਆ ਸੀ ਕੱਟਿਆ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਪਿਛੇ ਫਿਰ ਵੀ ਨਾ ਹਟਿਆ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਪਿਛੇ ਫਿਰ ਵੀ ਨਾ ਹਟਿਆ ਰੋਕਿਆ ਇਆਂ ਛਾਤੀ ਤਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਓ ਛਾਤੀ ਡਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਗੋਲੀਆਂ ਸੀ ਖਾਧੀਆਂ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਉਦੋਂ ਸੀ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਉਦੋਂ ਸੀ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦੀ ਚਾੜੀ ਤੈਨੂੰ ਪਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਓ ਬਾਜਾਂ ਵਾਲੇ ਗੁਰੂ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਰਿਆ ਸੌਂ ਕੇ ਸੂਲਾਂ ਉੱਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ ਸੌਂ ਕੇ ਸੂਲਾਂ ਉੱਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ ਕੀਤਾ ਸਭ ਕੋ ਜਕਰ ਬਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਰੂਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਿੰਦਾ ਜੱਟਾਂ ਲੋਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਿਨਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕੌਮਾਂ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਿਨਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕੌਮਾਂ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਮਰ ਪੂਰਾ ਸ਼ੂਰ ਜਾਣੀ ਜਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਖਾਲਸਾ ਇੱਕ ਮੁੱਠ ਛੋਲਿਆਂ ਦੀ ਖਾ ਕੇ ਤੇਰੇ ਲੰਗਰਾਂ ਚੋਂ ਘੂਰ ਘੂਰ ਵੈਰੀ ਨੂੰ ਡਰਾਵੇ ਤੇਰਾ ਖਾਲਸਾ ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਧੂੜੀ ਲੈ ਕੇ ਜੋੜਿਆਂ ਦੀ ਠੋਕਰਾਂ ਨਵਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਲਾਵੇ ਤੇਰਾ ਖਾਲਸਾ ਪੰਜ ਕੁੱਟ ਪੀ ਕੇ ਤੇਰੇ ਬਾਟਿਓ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੇ ਮਸਤੇ ਹੋਏ ਹਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਢਾਵੇ ਤੇਰਾ ਖਾਲਸਾ ਪੈ ਜੇ ਕਿਤੇ ਲੋੜ ਜੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਅਜਮਾਵਣੇ ਦੀ ਹੱਸ ਹੱਸ ਛਾਤੀਆਂ ਨੂੰ ਡਾਵੇ ਤੇਰਾ ਖਾਲਸਾ 18ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਮਹਾਨ ਜਰਨੈਲ ਨਵਾਬ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਆਪ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸਿਆ 'ਚ ਕਹਿਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਖਾਲਸਾ ਕਵੀਸ਼ੀ ਜਥਾ ਅਸੀਸ ਰਿਕਾਰਡਜ ਰੈਕ ਰੂਮ ਸਟੂਡੀਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਐੱਮ ਏ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਮਰਪੁਰਾ ਭਾਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੂਰ ਦੁਬਈ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਕਵੀਸ਼ਰੀ ਜਥਾ ਆਪ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਓ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰੋ ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਅੱਜ ਦਾ ਉਹ ਇਤਿਹਾਸਕ ਪ੍ਰਸੰਗ 18ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਮਹਾਨ ਜਰਨੈਲ ਨਵਾਬ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਦਲਾਂ ਦੇ ਬਾਨੀ ਮਿਸਲਾਂ ਦੇ ਬਾਨੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਖਿਲਰੀ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਉੱਤੇ ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਲੈ ਕੇ ਨਵਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਠੋਕਰ ਮਾਰਦੇ ਹੋਏ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਘਾਲੜਾ ਕਰ ਲਈ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਪ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਤਿਹਾਸਕ ਪੱਖ ਤੋਂ ਜੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲੇ ਕੇ ਪਿੰਡ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰ ਪਰਗਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਵਿਰਕ ਦੇ ਘਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਰਜ਼ਾ ਬੜੀ ਛੋਟੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹ ਬਾਹਰੋਂ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪੁੱਤਰਾ ਤੂੰ ਵੀ ਇਹ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਬਚਪਨ ਬੀਤਿਆ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਤਕੇਬਾਜ਼ੀ ਸਿੱਖੀ ਕਿਵੇਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਸ਼ਸਤਰਵਾਦੀਆਂ ਸਿੱਖ ਕੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੁਬਈ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜੋੜੀ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਇਉਂ ਵਰਜ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ 1754 ਦਾ
समत चढ़िया पागां वाला एक घर दे अंदर सी होया तुर तो जिवें उजाला कर रिहा उजागर होया चिरा तो जो हनेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा पिंड काले के दस दे हो सेख पुर पर गणे आउंदा सरदार दलीप सिंह चौधरी पिंड दा सी अखवाउंदा जिस घर दे अंदर सी कुदरत दिता बड़ा लवेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा सच कहिंदा आसा स्यों पिंड दे विच सदवाए बाबा 1790 नूं मारिया आण वैरियां दाबा फैसलपुर आके ते पाया चार चफेरे ओकेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा धर्मी माया पणी तो सुनदा कथा कहानी आके तीखण मत कारण ही दसदा सी बाणी दोहरा के मां दए असीसां इहो जिउंदा रहे जुगो जुग शेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा ओ कर कठे मुंडिया नू इसने चुन ले अपने हाणी बन गया जरनैल जोधा इस दी विरले रमज पछाणी बन गया जरनैल जोधा इस दी विरले रमज पछाणी दल समझ के वैरी दा लैंदा कत पलां विच केरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा एक नवा जन्म लैके जीवन कौम दे नाम कराया भाई मणि सिंह कोलों शक के पौल खंडे दी आया भाई मणि सिंह कोलों शक के पौल खंडे दी आया तेज चलिया जांदा नहीं सूरज मगदा वन्नी चेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा काके कपूरे तो बन गया कपूर सिंह पाई नाल पिता दलीप सिंह ते तीजा दान सिंह सी पाई नाल पिता दलीप सिंह ते तीजा दान सिंह सी पाई छक अमृत सिंह सज गए तन मन तन सब होया तेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा फिर सिंह कपूर पाई पदवी किवें नवाबी पाउंदा हरपाल बलविंदर वी रल के वारा इना दियां गाउंदा हरपाल बलविंदर वी रल के वारा इना दियां गाउंदा जगा जट लिखदा ऐ कृपा कर दे सतगुर मेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा एक सिंह सूरमे ने पाया कर विरकां दे फेरा जदों पिता जी दे कोलों ए बोल सुने सतगुर की सेवा गाखड़ी सिर दीजे आप गवाए ते चटपट अपनी माता जी दे कोल गए कहन लगे माता जी आ पिता जी की कह रहे ने आख्या पुत्र वाकया ही ये सेवा बड़ी प्यारी है पर ये सेवा नु करन दे बदले अपना सीस भेटा भी करना पैंदा है ते आख्या वाकया ही मां जे सेवा इन्नी प्यारी है ते मैं भी अपना सीस जेड़ा आने वाले समय विच
पंथ दे देश दे कौम दे लेखे ला देवांगा। माता ने आख्या पुत्र शाबाश, मैनू तेरे को उम्मीद सी, प्रबंध किया गया। इन्हां ने चंगी घोड़सवारी सीखी, गतकाबाजी सीखी। 7 साल तो लैके 11 साल तक का समा जो इन्हां ने बतीत किया है, जदों 11वें साल दे विच इह गतकाबाजी खेड रहे ने। इतिहास कहिंदा है कि इन्हां दे मोढ़े उत्ते इन्हां दे एक बनाए हुए साथी टोले वल्लों बहुत वड्डा जख्म हो गया। जदों जख्म हो गया आस लै गई, पर इन्हां दी सेवा भावना ने गुरु चरणा विच कीती हुई अरदास ने जदों दोबारा जिंदगी कपूर सिंह नूं मिली, ते फिर इन्हें भाई मणि सिंह जी दे कोलों 1721 दे विच अमृत छकिया। जदों भाई तारा सिंह वां दी शहादत हुई है तां इन्हां जिंदगी दे विच इक इन्ना वड्डा पलटा खादा कि इन्हां ने नौजवानां नूं इकट्ठा कीता, श्री अमृतसर पहुंचे। जथेदार दरबारा सिंह जी की अगवाई दे विच इन्हां ने सेवा कीती, इन्हां नूं जथेदार मुख जथेदार मुख सेवादार सौंपिया गया। समय दे हालात नूं वेखदे होए खालसा पंथ नूं इकट्ठा करन वास्ते जो इन्हां ने उस वक्त गुरमते दा प्रोग्राम लिखिया, उहदा वर्णन कविशर जथा आप से संगतां दी सेवा विच इउं कह रहे। सिंह सूरमा सज के अमृत सर आया, बदला लेना असाने आख सुनाया, बदला लेना असाने आख सुनाया। ओ चुन चुन वैरी मारने जो आत मचाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुर मता पकाउंदे। ओ बंदा सिंह नू मारे आए नकेरा पाके, नाल जमूरा उस दासी मास तुड़ाके, नाल जमूरा उस दासी मास तुड़ाके। ओ पुत्र दा दिल कड के ओदे मुंह विच पाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे होके खालसे हा खालसे गुरमता पकाउंदे। हुण नी टेला गुजारनी गुजारनी, हां गुजारनी, हुण नी टेला गुजारनी, फड़तावा कर के जा मरना जा मारना वैरी सिर चढ़ के, जा मरना जा मारना वैरी सिर चढ़ के। आपो अपने ख्याल ने हा ख्याल ने सारे दोहराउंदे, कट्ठे हो के खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे हो के खालसे गुरमता पकाउंदे। ओ परोपकारी संत सी तारा सिंह पाई, डेरे उत्ते जालमा करियान चुड़ाई, डेरे उत्ते जालमा करियान चुड़ाई। ओ करके सखत मुकाबला सिंह शहीदी पाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे। ओ लुटने पहला जाके जो शाही खजाने, अगल टकाने लौणगे हुण पुत बिगाने, अगल टकाने लौणगे हुण पुत बिगाने। धक्को जोरी मामले जो आप लिआउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे। ओ शस्त्र कोड़े
खोन दी फिर करो त्यारी, हल्ला करना उस ताजनी मारे उडारी, हल्ला करना उस ताजनी मारे उडारी। ओ असले करांच जो ने ए रख दे लको के कठे होके खालसे हां खालसे गुरमता पकाउंदे, कठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे। ओ दूजी खबर है टांगुआ एक होर लियाया, लख रुपया कसूर तो गया लाहौर पहुंचाया, लख रुपया कसूर तो गया लाहौर पहुंचाया। ओ ऐसी उत्ते भी खालसे अपना हक है चाहते, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे। ओ जिदड़ चढ़ जाए खालसा जाए तुम्मा पौंदा, उम्र पुरा शहूर नू है नाल रलौंदा, उम्र पुरा शहूर नू है नाल रलौंदा। ओ जग्गा जटके सिंह सी हो, जग्गा जटके सिंह सी अकाल गजाउंदे, कट्ठे होके खालसे गुरमता पकाउंदे, कट्ठे होके खालसे हां खालसे गुरमता पकाउंदे। खालसा पंथ ने सत श्री अकाल दे जकारियां दी गूंज विच इन्हां गुरमतियां नूं प्रवानगी दित्ती। इन्हां गुरमतियां दे विच की प्रोग्राम भविख दा लिखिया गया है, आने वाले समय विच अगले भाग विच इहदा जिक्र करांगे। प्यारे खालसा जी आओ, समय दे नाल नाल चलना पैंदा है। आदि काल तो वेख्या जा रहा है, जदों इतिहास नूं पढ़ीदा है, जिन्ना चिर मुगलां दा शासन काल रहा मुगलां ने भी जुल्मां दी अत कर दित्ती, प्रजा दे नक विच दम कर दित्ता, अपना जीवन जिहड़ा सी इस परस्ती दे विच गुजारिया। यही हाल जदों अंग्रेजां दी सरकार आई उस समय भी प्रजा नूं बहुत दुख झलने पए। जदों किते फिर समा आया अजोकियां सरकारां दा, जदों भारत आजाद होया ते उस तों बाद भी की कुछ होया ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਕਾਮਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਹੱਕ ਦਿੱਤੇ। ਜੇ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਰਾਜ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਮਾਣ ਸਤਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਉਹਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਉੱਤੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹੀ ਕਾਮਨਾ ਹੈ, ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਸੁਧਰਨੇ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਸੁਧਰਨਗੇ ਜੇ ਇੱਥੇ ਖਾਲਸਾ ਸਰਕਾਰ ਹੋਵੇਗੀ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਉੱਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਾ ਸਰਕਾਰ ਹੋਵੇਗੀ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਆਓ ਐਸੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਤਵੱਕੋ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਜਥਾ ਚੰਦ ਲੈਣਾ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਭਾਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ੂਰ, ਭਾਈ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਮਰਪੁਰਾ, ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਐੱਮ ਏ, ਸਰਕਾਰੇ ਖਾਲਸਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ੀ ਜਥਾ ਦੁਬਈ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਜੋੜੀ ਹੇ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਕੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵਣ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਦੱਸਾਂ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਮੈਂ ਮੁਲਕ ਇਸ ਦਾ, ਚੌਂਕੀਦਾਰ ਚੋਰ ਬਾਣਾ ਸਾਧੂ ਭੇਸ ਦਾ, ਚੌਂਕੀਦਾਰ ਚੋਰ ਬਾਣਾ ਸਾਧੂ ਭੇਸ ਦਾ। ਹੋ ਜਾ ਹੋ ਨਾ ਸਦਾ ਲਈ ਤਿਆਰ ਖਾਲਸਾ, ਆਵੇਗੀ ਜੋ ਤੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਖਾਲਸਾ, ਆਵੇਗੀ ਜੋ ਇੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਖਾਲਸਾ। ਓ ਮੁਗਲਾਂ ਤੋਂ ਖੈੜਾ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਛੁਡਾਇਆ ਸੀ, ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਰਾਜ ਖਾਲਸਾ ਲਿਆਇਆ ਸੀ, ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਰਾਜ ਖਾਲਸਾ ਲਿਆਇਆ ਸੀ। ਉਹ ਮਾੜਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਂਦੀ ਸਦਾ ਮਾਰ ਖਾਲਸਾ, ਆਵੇਗੀ ਜੋ ਤੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਖਾਲਸਾ,
आवेगी जो तेरी सरकार खालसा। ओ भला सरबत दा जिन्ना सी मंगेया, जालमन सूली उत्ते ओना टंगेया, जालमन सूली उत्ते ओना टंगेया। ओ चारे पासे होगी जय जयकार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ दिलां उत्ते राज कीता रणजीत ने, गाए उदो पर जा खुशी दे गीत ने, गाए उदो पर जा खुशी दे गीत ने। ओ चुक लै सी जादा हथियार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ कीती सी गदारी अपने मारिया, खालसा पंथ नहीं किसे तो हारिया, खालसा पंथ नहीं किसे तो हारिया। भला मंगे सादा दिलदार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ गोरिया ने आके फिर देश मल्लिया, बहादरा ने रोब ना किसे दा चल्लिया, बहादरा ने रोब ना किसे दा चल्लिया। ओ खुंडी होगी तेरी तलवार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ सिखा ने कराया मुल्क आजाद सी, हाकमां ने कीता फिर बर्बाद सी, हाकमां ने कीता फिर बर्बाद सी। ओ हो गया के खजल खुआर खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ तेरे ही खिलाफ कई चालां चलियां, गुर तां मिटाउण लई फौजां कलियां, गुर तां मिटाउण लई फौजां कलियां। ओ कर गए गदारी बण जार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ तेरे तो बगैर दुनिया ते हल नहीं, कुली गुली छड मिलना भी जल नहीं, कुली गुली छड मिलना भी जल नहीं। ओ जरनैल सिंह मारी ललकार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा। ओ करे अरदास भला सरबत दा, करे अरदास भला सरबत दा, खालसा ही राखा माड़िया दी पत दा, खालसा ही राखा माड़िया दी पत दा। ओ एक बार फिर हल्ला मार खालसा, एक बार फिर हल्ला मार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। ओ राज खालसे दा आखी रहे कोई ना, उम्र परे शहूर बिना मिले टोई ना, उम्र परे शहूर बिना मिले टोई ना। ओ आ रहा है छेती जग तार खालसा, आवेगी जो तेरी सरकार खालसा, आवेगी जो इत्थे सरकार खालसा। सो इतिहास गवाह है कि 18वीं सदी दे विच सिखां नूं बड़े तसीहे दित्ते गए, अकै ते कह च कष्ट उन्हां ने झल्ले, पर फिर भी उन्हां ने जदों दोवें वेले गुरु चरणां विच अरदास कीती ते उन्हां ने इहो ही आख्या, नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा पला। इत्थे मेमे चकिया दलबीर सिंह गिल लिखदा है, वह कहिंदा है, मीर मन्नू दे लाहौर दरबार अंदर तेरे बच्चे जां नेजे ते टंगदे रहे, तेरे वड्डियां जदों अरदास कीती
फिर भी भला सरबत दा मंगदे रहे। अज वेखो उन्हां दे वारस एहो जे समें दे विच जदों संसार भर दे विच कूक पकार पई हुई है, हाल दवाई पई हुई है, चार छफेरे लुट खसुट हो रही है, ते अज गुरु का खालसा खालसा पंथ जिथे किते भी उन्हां नूं सेवा दा मौका मिलदा है उह सेवा कर रहे ने, सरबत दा भला मंगदे ने। चाहे वह करोना महामारी दे दौरान लंगर दी सेवा होवे जां होर दवाइयां दी सेवा होवे जां आक्सीजन दे लंगर भी लाए ने, बड़ा वड्डा योगदान सरबत दा भला मंगण वाली कौम ने केवल किया ही नहीं करके विखा दिता है। अंदाजा लाओ खालसा जी, जदों असीं दूजे राज्यां दी शक्ति दा मुलांकण करदे हां ते जे किते खालसे दे कोल राज भाग दी शक्ति होवे ते वाकया ही जो उन्होंने कहा है जो उह सरबत दा भला मंगदे ने ते केवल मंगदे नहीं उह करके विखाउंदे ने। इह संसार दा भला तां ही हो सकदा है जे असीं गुरबाणी दे सिधांत नूं मन्नदे होए मानस की जात सभे एको पहचानबो दे अनुसार इत्थे खालसा सरकार दी कामना करिए, जिथे सारयां नूं हक सच ते न्याय मिल सके, जिवें नवाब कपूर सिंह ने उस समय दे उत्ते करके विखाया सी, जिहदा प्रसंग आउण वाले समय विच वी इसे तरह सिख संगतां दे सेवा दे नाल हिस्सादार हिस्सा वक्खरे वक्खरे भाग करके, क्योंकि प्रसंग लमेरा होने करके ये थोड़ा ज़्यादा भाग होंगे, नाल दी नाल अजोके समय दी विचार भी करते रहेंगे। पहली बार फिर दोबारा उसे संगतां दी सेवा जथा हाजिर होया है दास जगतार सिंह MA और नाल दे साथी भाई बलविंदर सिंह जी शहूर और नाल भाई हरपाल सिंह जी उमरपुरा दुबई वाले वीर, सतगुरां ने बड़ी कृपा की है, आप सिख संगतां दी असीस दी लोड़ है। जिवें अज असीस रिकॉर्ड दे विच इस समय दे उत्ते रैक रूम स्टूडियो दे विच रिकॉर्ड करवाया जा रहा है, सतगुर कृपा करन आप संगतां सहयोग ते प्यार दो, वध तों वध जदों वी जथे नूं याद करना होवे 9816 4567 उत्ते याद कर सकदे हो। बोलदिआं चलदिआं एक नहीं अनेक भुल्लां गलतियां हो जांदियां ने, कृपा करनी बख्शिश करनी खिमा करनी, फिर सतगुर कृपा करे इसे तरह आपसे संगतां दी सेवा दे विच हाजिर होवांगे। बुलाओ फतेह ते गज वज के आखो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।